हेलो एवरीवन, सिंप्लीफिकेशन का एक क्वेश्चन है। इसके लिए हम बॉडमास के क्रम के अनुसार सॉल्व करेंगे, जिसमें हम पहले भाग वाले पोर्शन को सॉल्व करेंगे, फिर गुणा को, फिर प्लस को, फिर माइनस को। तो 8 से हम 16 में भाग देंगे तो ये आ जाएगा 18 इंटू 12 प्लस, फिर 8 से हम 16 में देंगे तो ये दो बार कट जाएगा 16 माइनस 14। अब 18 का हम 12 में गुणा करेंगे तो ये 216 आ जाएगा प्लस 2 माइनस 14, 218 माइनस 14, तो ये कितना आ जाएगा 204। ये इसका आंसर हो जाएगा। यदि आप भी हमसे कॉम्पिटिटिव मैथ पढ़ना चाहते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें। थैंक यू।